नमस्ते। IB क्रिएशंस चैनल में आपको स्वागत है। इस चैनल में विभिन्न प्रकार का वीडियो आपको दिखाई देगा। हो सकता है कि आपका पसंदीदा वीडियो इस IB क्रिएशंस चैनल में मिल जाए, इसलिए आप इस चैनल में बने रहिए और देखते रहिए एक-एक वीडियो। आज आप लोग के लिए पेश कर रहे हैं एक वीडियो जो है साउंड इफेक्ट यानी बैकग्राउंड म्यूजिक। आप लोग मूवी देखे होंगे, मूवी में एक्शन सीन, घोड़े दौड़ रहे हैं या गाड़ी चल रहा है, ट्रेन चल रहा है, तूफान हो रहा है, बारिश हो रहा है। आज आप लोग के सामने मैं एक पेश कर रहा हूँ वीडियो जिसमें कोई साउंड नहीं है। एक तूफान भरी रात का हवा चल रहा है, तूफान हो रहा है और साथ में आसमान में बिजली कड़क रहा है। तो ये वीडियो आप देख लीजिए जिसमें कोई साउंड नहीं है। अभी आप वो वीडियो देखे जिसमें कोई साउंड नहीं है। अभी देखिए वो वीडियो में मैं बिजली कड़कने का आवाज़ ऐड कर रहे हैं। हो गया, सुनाई दिया आप लोगों को और दिखाई भी दिया है, ठीक है। आगे जाके मैं इसमें और भी साउंड जोड़ेंगे। अभी देखिए तूफान का आवाज़ उसमें जोड़ रहे हैं। तूफान का आवाज़ भी जोड़ दिए हैं। अभी देखिए दो साउंड आपको मिल गया कि एक बिजली कड़कने का आवाज़ और एक तूफान का आवाज़। तो अभी आपने जो वीडियो देखे तूफान भरी रात का, तो उसमें बिजली कड़कने का और तूफान का आवाज़ मैंने कैसे बनाया वो आप लोग को दिखा दिया। ये आधा वीडियो दिखाया आप लोग को, आधा वीडियो में साउंड बना के, और अभी आप लोग को फुल वीडियो दिखाएंगे जिसमें दोनों साउंड रहेगा, एडिट करके मैं डाल दिए, तो उसी को अभी दिखाएंगे। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल में नया हैं तो IB क्रिएशंस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा के ऑल कर दीजिए, ताकि आगे कोई भी वीडियो आए तो उसका पहला नोटिफिकेशन आपको पास आ जाए। और अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही साथ और एक बात बताना चाहते हैं कि इस तरह म्यूज़िक, इस तरह साउंड, इस तरह साउंड इफ़ेक्ट आपको अगर चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी देखिए आगे एक कंप्लीट वीडियो। धन्यवाद।